हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब बेटर होंगे, अच्छे होंगे। और आज हम हाजिर हैं न्यू कॉर्न की रेसिपी लेके। इतना प्यारा मौसम है और उसमें इतना चीज़ी क्रीमी कॉर्न की रेसिपी ट्राई नहीं किया तो क्या किया। ये मैंने बहुत सारा कॉर्न ले लिया है जिसको हम पहले कट कर लेंगे पीसेस में। इसे रिब्स के पीसेस में कट करना है, जो बहुत डिफ़िकल्ट पार्ट है। बहुत आराम से कीजिएगा, आपके हाथ को संभालते हुए। मैंने रिब्स के पीसेस को कट किया था इसी तरह से, बहुत धीरे धीरे से कट करना है। एक शार्प नाइफ के साथ आपको कट करना है। ये कट करके रेडी हो चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे ना, बॉईल कर लेंगे। उसके लिए हमने एक बर्तन में पानी ले लिया है, उसमें थोड़ा सा डालेंगे सॉल्ट। इसे ज़्यादा नहीं, एटलीस्ट 30 से 40 सेकेंड्स के लिए गर्म पानी में बॉईल करेंगे। उससे ना दाने खिले खिले होते हैं और बहुत टेस्टी बन के रेडी होता है। उसका फ्लेवर और इन्हांस हो जाता है गर्म पानी में बॉईल करने के बाद। बॉईल कर लीजिएगा। देखिए इसका कलर कितना खिल गया है, ये बहुत टेस्टी है। आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं नींबू निचोड़ के, बट मैं इसे चीज़ के साथ बना रही हूँ, वाइट सॉस के साथ। तो चलिए वाइट सॉस की प्रिपरेशन कर लेते हैं। एक बर्तन में हमने पहले इसे निकाल लिया है। अब कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसके डालेंगे घी बटर जो भी आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद कूटा हुआ लहसुन डालेंगे, इस पेस्ट नहीं, कूटा हुआ से फ्लेवर और अच्छा आता है, तो उसे डाल लीजिएगा। एटलीस्ट थोड़ा देर के लिए उसे पका लीजिए। मैंने मैदा डाल दिया है और मैदा को ना स्लो गैस पे कुक करना है, ताकि जो पेस्ट है वाइट सॉस वो बन के रेडी हो सके। उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे थोड़ी देर के लिए भूनते रहेंगे। जैसे भून लिया है उसके बाद हम जो है ना, जैसे थोड़ा सा वो भून जाता है ना, उसके बाद हम बेसिक मसाले ऐड करेंगे। जैसे कि आपके पास जो भी अवेलेबल होगा आपके घर में, बेसिक मसाले जैसे गरम मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, उसे डाल के उसे अच्छे तरह से कुक कर लीजिएगा। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर दीजिएगा और इसे चलाते रहना है। इसके अंदर कोई भी सिलवटें नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक प्रॉपर सॉस बन के रेडी होना चाहिए। अब उसमें डालेंगे मिल्क। मिल्क जो है ना इस रेसिपी की जान है। जैसे घर की जान बेटियाँ होती है, वैसे मिल्क है इस रेसिपी की जान। तो उसे मिक्स करते रहिएगा अच्छे से। अब इसके अंदर हम डाल देंगे चीज़। जो भी पसंदीदा चीज़ होगी आपकी वो भर भर के डालिए, क्योंकि ये चीज़ी क्रीमी सॉस बन के रेडी हो रहा है। देखिए जितना भी चीज़ आप डालेंगे ना उतना अच्छा ये बन के रेडी होगा। और एकदम थिक नहीं होना चाहिए, मतलब गाढ़ा नहीं होना चाहिए, थोड़ा पतला ही होना चाहिए। तो उसे चलाते रहिएगा ताकि वो नीचे बैठे ना। हम एटलीस्ट 2 मिनट्स तक कुक करेंगे। हमारा सॉस बन के रेडी है। हमारा जो बॉइल्ड कॉर्न है वो उसको डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, धीरे आंच पे। इतना टेस्टी बन के रेडी होता है ना, जो बड़े को, बच्चों को, बूढ़ों को, सबको पसंद आता है। ये रेस्टोरेंट स्टाइल हमने बनाया है। ये स्ट्रीट पे बहुत महंगा मिलता है, आप सस्ते में बनाइए, घर पे एंजॉय कीजिए। और सीज़न ख़त्म होने से पहले 10-20 बार तो बना के खाइए और घर वालों को खिलाइए। बहुत टेस्टी है, बहुत यमी है। उसको देख के ही मन करता है कि बस अभी मैं खा लूँ। तो आप बनाइए, एंजॉय कीजिए, अपने आस पड़ोस के लोगों को खिलाइए। अगर आपको कुकिंग में बहुत इंटरेस्ट है तो मेरा चैनल प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और फॉलो भी ज़रूर कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।